वेलकम फ्यूचर डॉक्टर्स इनटू द वाइट कोट एजुकेटर। आई एम यास्मीन पठान, ए BHMS स्टूडेंट। आज हम देखेंगे कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम का नेक्स्ट टॉपिक हार्ट साउंड। ये यूनिवर्सिटी एग्जाम में SAQ के लिए पूछा जाता है 5 मार्क्स के लिए। ठीक है, सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन से स्टार्ट करेंगे। तो हार्ट साउंड क्या है? हार्ट साउंड आर द साउंड विच आर प्रोड्यूसेस ड्यू टू द मैकेनिकल एक्टिविटीज ऑफ द हार्ट ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल। हार्ट साउंड क्या है? हमारे हार्ट के साउंड से जो कब प्रोड्यूस होते हैं? हार्ट के मैकेनिकल एक्टिविटीज की वजह से प्रोड्यूस होते हैं कार्डियक साइकिल के दौरान। ठीक है, उसके बाद कितने टाइप्स का हार्ट साउंड होते हैं? देयर आर द 4 टाइप्स ऑफ हार्ट साउंड, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ। इसमें से जो फर्स्ट और सेकेंड वाला हार्ट साउंड है वो नॉर्मली हम क्या स्टेथोस्कोप के जरिए सुन सकते हैं, ऑडिबल है हमें। थर्ड और फोर्थ वाला हार्ट साउंड हम स्टेथोस्कोप के जरिए नहीं सुन सकते। वो कब सुनाई देते हैं? सिर्फ पैथोलॉजिकल कंडीशंस की वजह से सुनाई देते हैं। ठीक है, 1 बाय 1 अब हम एक एक हार्ट साउंड को डीप में स्टडी करेंगे। सबसे पहले फर्स्ट आता है फर्स्ट हार्ट साउंड, जो कि हमारा क्या होता है? लब। इसी को हम बोलते हैं क्लासिकल हार्ट साउंड। ये कब प्रोड्यूस होता है? ड्यूरिंग द आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन एंड इजेक्शन पीरियड। अगर आपने कार्डियक साइकिल की वीडियो नहीं देखी है तो जस्ट एक बार वो विजिट कर लो, उसकी वजह से हार्ट साउंड एकदम अच्छे से परफेक्टली आपके कॉन्सेप्ट के होने के क्लियर हो जाएंगे। कब प्रोड्यूस होता है? तो ये आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन एंड इजेक्शन पीरियड, जो कि हमारे वेंट्रिकुलर सिस्टोल के इवेंट है। यानी फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होने का मेन रीजन क्या है? वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्ट हो जाने की वजह से हमारा क्या होता है? फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। सेकेंड, ये इंडिकेट किस में करता है? तो फर्स्ट हार्ट साउंड जब हमारे ECG होता है उसके अंदर आर वेव जो होती है, आर वेव हमारे फर्स्ट हार्ट साउंड को इंडिकेट करती है। थर्ड है, इसका कॉज क्या है प्रोड्यूस होने का? तो क्लोजर ऑफ द AV वॉल्व, यानी आर्टरोवेंट्रिकुलर वॉल्व, जो कि हमारे कौन से ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व, उनके साइमल्टेनियसली क्लोजर हो जाने की वजह से क्या प्रोड्यूस होता है? हमारा फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। उसी को हम क्या बोलते हैं? क्लोजर ऑफ द AV वॉल्व। फिर से क्या हम उसके बाद क्या देखते हैं? उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी फर्स्ट जो हमारा हार्ट साउंड है उसकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो ये कैसा होता है? लॉन्ग, लो पिच्ड एंड सॉफ्ट होता है। लब से याद रखो, लब में फर्स्ट वर्ड क्या है? L। तो ये क्या है? लॉन्ग है और लो पिच है, ये दोनों में भी फर्स्ट लेटर है LL, इसलिए लब साउंड है, लॉन्ग है और लो पिच्ड है। और इतना क्या है कि याद रखना कि कैसा होता है? सॉफ्ट होता है। फिर उसके बाद उसका ड्यूरेशन कितना होता है, यानी हम कितने देर के लिए फर्स्ट हार्ट साउंड सुन सकते हैं? तो 0.1 to 0.17 सेकेंड तक हमें फर्स्ट हार्ट साउंड ऑडिबल है। उसके बाद उसकी फ्रीक्वेंसी होती है 25 to 45 साइकिल्स पर सेकेंड, यानी उसकी फ्रीक्वेंसी 25 to 45 साइकिल होती है। उसके बाद हम क्या देखेंगे? कुछ फैक्टर्स है जो कि फर्स्ट हार्ट साउंड को मेंटेन रखते हैं। ये कौन कौन से? वेल्वुलर फैक्टर, वैस्कुलर फैक्टर, मस्कुलर फैक्टर एंड आर्टेरियल फैक्टर। ये फैक्टर किस लिए रिस्पॉन्सिबल है कि फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होना? सबसे पहले उसमें आता है वेल्वुलर फैक्टर। वेल्वुलर फैक्टर्स, वेल्वुलर से क्या लिख रहा है यहाँ पे? वॉल, यानी कौन से वॉल थे इसके अंदर? फर्स्ट हार्ट साउंड किन वॉल के क्लोज होने की वजह से प्रोड्यूस हो रहा था? AV वॉल के लिए, यानी ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल के साइमल्टेनियसली क्लोजर हो जाने की वजह से फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। और फर्स्ट हार्ट साउंड को प्रोड्यूस करने के लिए ये दोनों भी वॉल के हमारे रिस्पॉन्सिबल है। सेकेंड आता है हमारा वैस्कुलर फैक्टर। वैस्कुलर फैक्टर के क्या रिस्पॉन्सिबल है? हमने देखे थे इजेक्शन पीरियड के टाइम पे रैपिडली क्या होता है? ब्लड फ्लो होता है वेंट्रिकल से पल्मोनरी ट्रंक एंड अहोर्टा में, इसके साइमल्टेनियसली ब्लड के फ्लो हो जाने की वजह से वैस्कुलर फैक्टर हमारा रिस्पॉन्सिबल है फर्स्ट हार्ट साउंड को प्रोड्यूस करने के लिए। थर्ड है मस्कुलर फैक्टर। मस्कुलर फैक्टर किस लिए? हमने देखे थे कि आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के दौरान हमारे जो वेंट्रिकल्स रहते हैं वो क्या होता है? उनमें टेंशन इंक्रीज हो जाने की वजह से वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, यानी उसके मसल्स क्या होते हैं? कॉन्ट्रैक्ट करते हैं विदाउट चेंजिंग इन द लेंथ ऑफ द मसल फाइबर। उसके वजह से मस्कुलर फैक्टर भी रिस्पॉन्सिबल है फर्स्ट हार्ट साउंड को प्रोड्यूस करने के लिए। थर्ड हमारा रहता है आर्टेरियल फैक्टर। आर्टेरियल फैक्टर क्यों? तो आर्टेरिया सिस्टोल, यानी आर्टेरिया के कॉन्ट्रैक्ट करने में भी कुछ रोल है। जिस तरह से आर्टेरिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे उसकी वजह से जो हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है वो भी हमारा क्या होता है? फर्स्ट हार्ट साउंड होता है। ये थे हमारे क्या फैक्टर्स। उसके बाद हम देखेंगे अप्लाइड, कि फर्स्ट हार्ट साउंड के क्या क्या अप्लाइड है। तो फर्स्ट होता है हमारा रिडुप्लीकेशन ऑफ द फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकेंड इज अ सॉफ्ट हार्ट साउंड। फर्स्ट क्या है? रिडुप्लीकेशन, यानी रिडुप्लीकेशन यानी डबल हार्ट साउंड का सुनाई देना हमें, यानी स्प्लिटिंग ऑफ द फर्स्ट हार्ट साउंड। ये कब होता है? जब हमारे AV वॉल जो है ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड, उसी को हम क्या बोलते हैं? आर्टरोवेंट्रिकुलर वॉल्स हमारे अगर साइमल्टेनियसली क्लोज नहीं हुए, अगर अलग अलग टाइम पे वो क्लोज हो रहे हैं तो उसके से क्या होता है? फर्स्ट हार्ट साउंड हमारा स्प्लिट होता है और हमें बार बार क्या होता है? सुनाई देता है। उसको हम बोलेंगे रिडुप्लीकेशन ऑफ द फर्स्ट हार्ट साउंड। और सेकंड हमारा होता है सॉफ्ट हार्ट साउंड। इसमें क्या होता है? जो फ्रीक्वेंसी है 25 to 45 साइकिल पर सेकेंड की जो फ्रीक्वेंसी है वो डिक्रीज हो जाती है। वो डिक्रीज हो जाने की वजह से जो फर्स्ट हार्ट साउंड है वो लब, यानी वो कैसा हो जाता है? सॉफ्ट हो जाता है। ये नॉर्मली कौन से केसेस में होता है? बोलो हमारे जब लो BP हो गई तो तब ये केसेस में सुनाई देता है। सेकेंड हार्ट साउंड जो कि हमारा क्या होता है? डब।
ठीक है। ये क्या प्रोड्यूस होता है, तो प्रोटोडायस्टोलिक पीरियड के टाइम पे, यानी हमारा जो वेंट्रिकुलर का डायस्टोल है उस टाइम पे क्या होता है, सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। ये इंडिकेट करता है टी वेव इन ईसीजी। फर्स्ट हार्ट साउंड कौन सा कर रहा था, आर वेव इन ईसीजी, ठीक है। ये करता है टी वेव इन ईसीजी, और इसका कॉज क्या है, तो सडन क्लोजर ऑफ द सेमिनार वॉल्स। हमने इनिशियल इंट्रोडक्शन के पीरियड में, इंट्रोडक्शन के पार्ट में देखे थे कि सेमिनार वॉल्स कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, अहोर्टा और द पल्मोनरी ट्रंक की ओपनिंग पे हमारे क्या सेमिनार वॉल्स प्रेजेंट होते हैं। तो सेकेंड हार्ट साउंड कब होता है, जब ये दोनों एक साथ साइमल्टेनियसली क्लोज होते हैं, तब हमारा क्या होता है, सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अगर हम सेकेंड हार्ट साउंड कैरेक्टरिस्टिक देखें तो ये कैसा होता है, शॉर्ट, शार्प एंड हाई पिच्ड। इसमें कैसे याद रखेंगे, तो इसका शॉर्ट फॉर्म सेकेंड हार्ट साउंड है, सेकेंड किससे आता है, एस से आता है, तो सेकेंड में का फर्स्ट एस, उसके बाद क्या, शॉर्ट बी और शार्प बी, और किसके क्लोजर से, सेमिनार वॉल से। सेकेंड हार्ट साउंड में याद रखना सब क्या है, एस एस से। सेकेंड हार्ट साउंड सेमिनार वॉल्स के क्लोजर से, शॉर्ट है, शार्प है और हाई पिच्ड है, ठीक है। फिर उसके बाद हम देखेंगे इसका ड्यूरेशन कितना है, तो 0.10 टू 0.14 सेकेंड। फर्स्ट वाले का कितना था, 0.10 टू 0.17 सेकेंड। अब यहाँ से क्या होता है, ड्यूरेशन डिक्रीज होते जाता है हार्ट साउंड का। और अब हम फ्रीक्वेंसी देखें तो फ्रीक्वेंसी कितनी है, 15 साइकिल पर सेकेंड। अब फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो जाती है, हमने पहले देखे थे 25 टू 45 सेकेंड की फर्स्ट वाले हार्ट साउंड की, और इसी सेकेंड की कितनी है, 15 साइकिल पर सेकेंड। अब इसके भी अप्लाइड में क्या है, इसके अप्लाइड में भी वही है कि जो फर्स्ट वाले हार्ट साउंड में देखे, इसमें क्या, रिडुप्लीकेशन ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड, यानी स्प्लिटिंग ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड। ये क्यों होंगी, जब हमारे जो सेमिनार वॉल्स है वो साइमल्टेनियसली एक साथ क्लोज नहीं होंगे, पल्मोनरी ट्रंक में जो प्रेजेंट है, अहोर्टा के पास जो प्रेजेंट है, अगर दोनों एक साथ क्लोज नहीं हुए तो हमारा क्या होगा, फर्स्ट सेकंड हार्ट साउंड हमारा स्प्लिट होगा, पैथोलॉजिकल कंडीशन में और फिजियोलॉजिकल दोनों कंडीशन में। सेकंड हमारी होता है सॉफ्ट हार्ट साउंड, जब उसकी फ्रीक्वेंसी डिक्रीज हो जाएगी तो क्या होगा, सॉफ्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा। ये कब होता है, तो हार्ट फेलियर के केसेस में था। ये क्या था, सेकंड हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकंड हार्ट साउंड दोनों को क्या करना, कंपैरिजन करके याद रखना, जिसकी वजह से क्या होगा, दोनों भी साउंड। नेक्स्ट हम देखेंगे थर्ड हार्ट साउंड। थर्ड हार्ट साउंड यूजुअली क्या होता है, हमें सुनाई नहीं देता, हियर नहीं है, ऑडिबल नहीं है, ठीक है। लेकिन जब भी ये हार्ट साउंड सुनाई देता है उसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रिपल हार्ट साउंड बोलते हैं, जब ये सुनाई देगा, ठीक है। अगर हमें थर्ड हार्ट साउंड को नॉर्मल कंडीशन में सुनना है, विदाउट एनी पैथोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल कंडीशंस, यानी कुछ बीमारी नहीं है पेशेंट को, फिर भी अगर हमें थर्ड हार्ट साउंड को सुनना है तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, माइक्रोफोन यूज करते हैं। स्टेथोस्कोप से थर्ड हार्ट साउंड सुनाई नहीं देगा, ठीक है। ये कब प्रोड्यूस होता है, तो रैपिड फीलिंग फेज, यानी हमारा जो वेंट्रिकुलर का डायस्टोल वाला पीरियड था, रैपिड फीलिंग फेज, जिसके अंदर 70% ऑफ द ब्लड वेंट्रिकल्स में फीलिंग होती है, वेंट्रिकल्स की फीलिंग होती है 70%, तो तब क्या होता है, हमारा थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। सबसे पहले याद रखिए, फर्स्ट हार्ट साउंड से ही पूरे जो हमारे पीरियड है वो एक के बाद क्या है, लगातार वही तरतीब में जो कि हमने कार्डियक साइकिल में देखे थे। फर्स्ट वाला हमारा क्या, एसिमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन एंड इजेक्शन, फिर उसके बाद हमारा क्या आता है, प्रोटोडायस्टोलिक, जो सेकंड हार्ट साउंड का था, और थर्ड हार्ट साउंड में क्या, फिर रैपिड फीलिंग फेज, ठीक है। जब क्या होता है, हमारा थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है, जो क्या इंडिकेट कर, किस में इंडिकेट करता है, बिटवीन द टी एंड द पी वेव। हमारे जो ईसीजी के टी और पी वेव है उन दोनों के बीच में कौन सा, हमारा थर्ड हार्ट साउंड इंडिकेट करता है कि वहां पे थर्ड हार्ट साउंड हमें सुनाई दे रहा है। इसका कॉज क्या है, तो रैपिड रशेस ऑफ द ब्लड इनटू द वेंट्रिकल। रैपिड फीलिंग फेज में क्या होता है, आर्टरी ऐसे, वेंट्रिकल में क्या होता है, रैपिड फ्लो ऑफ ब्लड होता है, तो उसके से रैपिड यानी ब्लड का एकदम रश हो जाने की वजह से जो आवाज आती है उसी को हम क्या बोलते हैं, थर्ड हार्ट साउंड। इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है, तो ये भी कैसा है, शॉर्ट है और लो पिच्ड साउंड है। सेकंड में भी साउंड हमारा कैसा था, शॉर्ट वाला भी था, लेकिन वो कैसा था, हमारा हाई पिच साउंड था सेकंड वाला। हमारा थर्ड वाला साउंड कैसा है, शॉर्ट ही है बट हाई पिच साउंड है। कंपैरिजन करके इसलिए पढ़ा रही हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से अंडरस्टैंड हो, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। ड्यूरेशन में क्या है, मैंने कहा था कि ड्यूरेशन डिक्रीज होगा, तो इसका क्या है, ड्यूरेशन 0.07 टू 0.1 सेकेंड क्या है, इसका ड्यूरेशन है, यानी इतने के लिए हमें थर्ड हार्ट साउंड सुनाई देता है अगर हम माइक्रोफोन से सुनाएंगे तो। उसके बाद जो इसकी फ्रीक्वेंसी है 1 to 6 साइकिल पर सेकेंड होती है, ठीक है। इसके बाद हम इसके देखेंगे अप्लाइड। अप्लाइड में क्या है कि वो कौन सी कंडीशन है जब हमारा जो थर्ड हार्ट साउंड है वो हमें सुनाई देगा नॉर्मल, यानी स्टेथोस्कोप से भी हम सुन सकते हैं। वो कब होता है, आहोर्टिक रिगर्गिटेशन, यानी जो हमारे आहोर्टा से, वेंट्रिकल से जो आहोर्टा में ब्लड जाएगा, तो अगर वापिस आहोर्टा से ब्लड वेंट्रिकल्स में आ रहा है, यानी ब्लड का बैक फ्लो हो रहा है, तो जब क्या बोलते हैं, हम आहोर्टिक रिगर्गिटेशन होते हैं। ऐसी कंडीशन में हमें थर्ड हार्ट साउंड सुनाई देता है। उसके अलावा हमारे कार्डियक फेलियर में और कार्डियोमायोपैथी में, ये ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर क्या हम थर्ड हार्ट साउंड को सुन सकते हैं। और जब थर्ड हार्ट साउंड सुनाई देता है उसी कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, ट्रिपल हार्ट साउंड। लास्ट हम देखेंगे फोर्थ हार्ट साउंड। फोर्थ हार्ट साउंड जब भी सुनाई देता है उसी भी कंडीशन को क्या बोलते हैं, हम ट्रिपल हार्ट साउंड बोलते हैं। ये भी क्या है, हमारे स्टेथोस्कोप से ऑडिबल साउंड नहीं है। अगर इसको सुनना है हमें तो इसके क्या यूज करना पड़ता है, फोनोकार्डियोग्राम बोल के इंस्ट्रूमेंट होता है, उसके जरिए हम क्या कर सकते हैं, फोर्थ हार्ट साउंड को सुन सकते हैं, ठीक है। ये कब प्रोड्यूस होता है, तो ये आर्टेरियल सिस्टोल, यानी हमारे जो आर्टेरियल चेम्बर्स है वो कॉन्ट्रैक्ट करे तब हमारा कौन सा फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है।
ये कहाँ पे इंडिकेट करता है ईसीजी में? एंड ऑफ द पी वेव एंड ऑनसेट ऑफ द क्यू वेव। हमारे जो ईसीजी है उसके पी वेव के एंड में और क्यू वेव के ऑनसेट में हमारा क्या करता है? फोर्थ हार्ट साउंड इंडिकेट करता है वहां पे। ये क्या कॉज है, मतलब किस वजह से प्रोड्यूस होता है? ये कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द आर्टेरियल मस्कुलेचर। प्रोड्यूस किसकी वजह से हो रहा है? आर्टेरियल सिस्टम यानी आर्टेरिया के कॉन्ट्रैक्ट। तो कॉज भी क्या होगा वही कि आर्टेरिया के जो मसल्स है, आर्टेरियल चेंबर के जो मसल्स है वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाने की वजह से हमारा क्या फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा। उसके बाद हम उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स में देखें तो ये भी कैसा है? शॉर्ट एंड लो पिच्ड। फर्स्ट वाला भी कैसा था हमारा? शॉर्ट था, सॉफ्ट था और हाई पिच था। सेकेंड वाला कैसा था हमारा? सॉफ्ट, शॉर्ट एंड लो पिच्ड। इसका जो कैरेक्टरिस्टिक है वो कैसा है? शॉर्ट एंड लो पिच। थर्ड वाले साउंड का भी हमारा कैसा था? शॉर्ट भी था और लो पिच भी था। सेकेंड वाला भी हमारा शॉर्ट, सॉफ्ट बट हाई पिच। ठीक है, ऐसा ना कंपैरिजन करके याद करो। तो इसके बाद ड्यूरेशन कितना है? 0.02 टू 0.4 सेकेंड का एंड फ्रीक्वेंसी है 1 to 4 साइकिल पर सेकेंड। ठीक है, उसके बाद अप्लाइड है कि ये वाला जो साउंड है ये कब प्रोड्यूस होता है? तो वेंट्रिकुलर स्टिफनेस की वजह से प्रोड्यूस होता है। उसके बाद आर्टेरियल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और फोर्थ हार्ट साउंड हमें सुनाई दे सकता है पैथोलॉजिकल कंडीशंस में। ये थे हार्ट साउंड पूरे। इसका क्विक रिवीजन चार्ट मैंने अपने नोट्स में अवेलेबल कर दिया है। आप नोट्स टेलीग्राम से डाउनलोड कर दो। अगर आपको ये समझ में आया है तो राइट डाउन करो कमेंट में कि क्रिस्टल क्लियर है पूरा कॉन्सेप्ट। अगर नहीं समझ में आया, कुछ भी डाउट होगा तो आप कमेंट में राइट डाउन कर देना। मैं जल्द से जल्द आपके डाउट को सॉल्व करने की कोशिश करूंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब टू माय चैनल व्हाइट कोट एजुकेटर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।